अस्सलाम वालेकुम। प्लांट लवर्स पे आप लोग कहेंगे खुशामदीद। और बारिश के बाद आप लोग देख सकते हैं कि तरोताज़ा हो गया हमारा यूफोरबिया मिली प्लांट। और रेन वाटर बहुत फ़ायदेमंद होता है प्लांट्स के लिए। जैसा कि आप देख सकते हैं इनका फ्लावरिंग सीज़न भी ऑन है, तो बहुत अच्छा रहता है इन प्लांट्स के लिए। बारिश में इनके लिए ये डिस्टिल वाटर के जैसा होता है। ये वीडियो आप देख रहे हैं प्लांट लवर्स पे। अगर आपको मेरे यूफोरबिया मिली प्लांट्स अच्छे लगे, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। प्लांट लवर्स पे आते रहिएगा।